दोनों रहता है। ढीला छोड़े, छोड़। हाँ। सुनापन नहीं होता, झंझनाहट होती है पैरों में ना। ठीक है। कभी कभी क्या बोल रहे हैं? दोनों रहता है। बस ढीला छोड़ेगा, ढीला छोड़ देगा, बिल्कुल ढीला छोड़ेगा, ढीला छोड़ेगा। ठीक, रिलैक्स रहिए, गहरी सांस लें, पैर सीधा रखें, जैसे छोड़ेंगे बिल्कुल रिलैक्स रखिए। ठीक है, गहरी सांस लें और बिल्कुल ढीला छोड़ें। ठीक है, करवट लें, गहरी सांस लेंगे, ढीला छोड़ेंगे, रिलैक्स है। गहरी सांस लें, ढीला छोड़े, छोड़े, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए। ठीक है, गहरी सांस लें, ढीला छोड़े, गहरी सांस लेंगे, ढीला छोड़िए, छोड़ देंगे। आगे गहरी सांस लें, ढीला छोड़ें, छोड़। एक बार और, ढीला छोड़िए, एकदम ढीला छोड़ दो आप। या सूजन भी रहती है कभी कभार? कब से? अभी ट्रीटमेंट दे, दर्द तो नहीं हो रहा है? ढीला छोड़ दो, एक बार और गहरी सांस लो, गहरी सांस लो, गहरी सांस लें, ढीला छोड़े, एक बार और, ढीला छोड़ेंगे, रिलैक्स। ठीक है, अभी सीधे हो जाओ, बीच में रखे, पैरों को बीच में लाए, सटा के रखे दोनों पैर। ठीक है, गहरी सांस लेंगे आप, ढीला छोड़िएगा, बिल्कुल रिलैक्स।
गहरी सांस। दाहिना पैर धीरे धीरे उठाओ, दाहिना सीधा सीधा पूरा सीधा उठाओ, पैर सीधे कर दो, उठाओ भाई, उठाओ और बायां उठाओ, उठाओ उठाओ और ऐसे ऐसे